क्या आप जानते हैं ये दुनिया की इतनी खतरनाक जॉब है जिसको करने के लिए एक वर्कर को महीने के 20 लाख रुपए दिए जाते हैं। कभी कभी इन वर्कर को पानी से भरे हुए पतले पतले पाइपों के अंदर भी जाना पड़ता है। दोस्तों ये समुद्र में बने तेल के कुओं में पानी के अंदर वेल्डिंग करने का काम करते हैं, लेकिन ये समुद्र के नीचे आग जलाकर वेल्डिंग करने का काम कैसे कर पाते हैं चलिए जानते हैं। दोस्तों जब ये लोग समुद्र में वेल्डिंग करते हैं तो लगातार लहरें टकराने की वजह से पिलर हिलते रहते हैं, जिससे वेल्डिंग करना और भी मुश्किल हो जाता है। जब ये वर्कर पानी में जाते हैं तो इनकी सुरक्षा के लिए इनको एक सेफ्टी बेल्ट से बांध कर रखा जाता है। वहीं पानी में वेल्डिंग करते समय अगर थोड़ा सा भी तार कट जाए तो करंट पानी में फैल जाएगा, जिससे काम कर रहे वर्कर की भी जान जा सकती है, क्योंकि ये लोग वेल्डिंग करने के लिए इलेक्ट्रिक रोड का इस्तेमाल करते हैं जो धातु पर करंट छोड़कर भारी दबाव डालती है, जिससे वो आपस में चिपक सकते हैं।